ક્લાસ કેવીનિક્લાસ ચેનલમાં આપ સરે મિત્રોનો હું દિલથી સ્વાગત કરું છું આજે વિદ્યાર્થી મિત્રો વાત કરવાના છીએ ધોરણ છ માં આપણી નવીન સ્વાધ્યન પોથી જે આપવામાં આવેલી છે તેમાં ભાગ નંબર પાંચની અંદર હિન્દી વિષયનો પાઠ નંબર ચાર છે પુસ્તક અમારી મિત્ર જેના પાઠનું આપણે આ વિડીયોમાં સચોટ સાચો અને સંપૂર્ણ સોલ્યુશન કરવાના છીએ તો ચાલો વિદ્યાર્થી મિત્રો વિડીયોની શરૂઆત કરીએ તેના પહેલાં તમે ખાસ કરીને ચેનલમાં નવા આવેલા હોય तो मारा वाला विद्यार्थी मित्रों चैनल ने अवश्य सब्सक्राइब करें वीडियो ने लाइक और शेयर करवा न भूलता पाठ नंबर मित्रों चार पुस्तक हमारी मित्र जै प्रश्न नंबर एक का पेल छे अनु अछ सही विकल्प चुनकर रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए मित्रों जी इसमें पहला प्रश्न है सुंदर फूलों और पत्तियों से बने गुच्छों को खलिया कहते हैं तो उसको मित्रों जवाब आपसे सी गुलदस्ता कहते हैं दूसरा प्रश्न है मन मन की सफाई का कार्य खल करती है तो जवाब है पुस्तक तीन मूल्यहीन शब्द का विलम्ब शब्द है मूल्यवान पत्र खलकिया का महत्व बताया गया है तो किताबों का पांच ज्ञान प्राप्त करने की उत्सुकता के लिए सही शब्द तो जिज्ञासा होती है प्रश्न नंबर एक का ब इकाई के आधार पर निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक दो वाक्य में लिखिए जिसमें है पहला प्रश्न पत्र में पता किस और लिखा गया है तो जवाब है पत्र पत्र का पता मित्रों दाई और लिखा जाता है बराबर मित्रों इसमें थोड़ी मिस्टेक है किस और की कि, कहा है किस और यानी मित्रों दाई या बाई तो दाई और लिखा जाता है दूसरा है पत्र किसने किसको लिखा है तो मित्र पत्र पूजन ने मनोज को लिखा है तीसरा पाठशाला में कौन सा अभियान चल रहा है तो पाठशाला में वाच्य गुजरात अभियान चल रहा था चौथा प्रश्न है पत्र कब और कहाँ से लिखा गया है तो पत्र तारीख चार आठ दो हजार ग्यारह को मुंद्रा से लिखा गया है पांच वाच्य गुजरात अभियान के दौरान कौन सा सूत्र घोषित किया गया है तो मित्रों सूत्र है जो पुस्तक के मित्र वो मेरे मित्र छठा प्रश्न है मनोज ने कौन सा संकल्प किया था तो मनोज ने संकल्प किया था कि दोस्त के जन्मदिन या शुभ अवसर पर शुभकामना के साथ साथ किताबों की मूल्यवान भेंट देंगे सात किताबें हमें क्या क्या देती है तो मित्रों किताबें हमें नया ज्ञान देती है और भले बुरे का फर्क बताती है आठ किताबों के बारे में पूज्य गांधी जी के विचार क्या है तो जवाब पूज्य गांधी जी के अनुसार पुस्तक के मन के लिए साबुन का कार्य करती है यानी किताबें हमारे मन के ज्ञान और अंधकार को मेटा कर ज्ञान का संचार करती है अब मित्रों प्रश्न नंबर दो है आ, अपने जन्मदिन पर आमंत्रित करते हुए अपने मित्र को पत्र लिखिए तो मित्रों इस तरह पत्र आप भी लिख सकते हो बराबर प्रिय आपका मित्र का नाम लिखने का है नमस्ते बराबर અહીંથી પત્રનો મિત્રો જે શરૂઆત છે એ આપણે આવી રીતે કરીશું બરાબર તો તમારે પણ મિત્રો આવી રીતે તમારા મિત્રને પત્ર લખવાનો છે અને છેલે તમારી સહી કરવાની છે તમારા મિત્ર પ્રશ્ન નંબર 3 uska a hai dakkar chakkar postcard antardeshiya patra aur lifafe ke mulya ko पता कीजिए और उनमें क्या अंतर है वह लिखिए तो मित्रों पोस्ट कार्ड उसका मूल्य है पचास पैसे भेद अंतर तो पोस्ट कार्ड एक तरफ से खुला होता है जिससे प्रेषक और प्राप्तकर्ता दोनों को संदेश पढ़ने में सुविधा होती है यह मुख्यतः संक्षिप्त संदेशों के लिए उपयुक्त है दूसरा है अंतर्देशीय पत्र उसका मूल्य पाँच है भेद अंतर तो अंतर्देशीय पत्र एक बंदर पत्र होता है बंद पत्र होता है जिसमें प्रेषक अपना संदेश लिखता है और फिर उसे बंद करके भेजता है यह गोपनीय की आवश्यकता वाले संदेशों के लिए उपयुक्त है तीजा है लिफाफा वो पाँच रुपये का होता है उसका भेद अंतर है लिफाफा एक खाली कागज का आवरण होता है जिसमें प्रेषक अपनी चिट्ठी या दस्तावेज रखकर भेजता है यह विभिन्न आकारों में उपलब्ध होता है और दस्तावेजों की सुरक्षा के लिए उपयोगी है अब मित्रों प्रश्न नंबर तीन है બ જોડ મિલાઈએ તો સૌ સોદાગર તો સોદાગર યાની વેપારી થશે તમૌલી યાની તંબોળી પાનવાળો બજાજ યાની કાપડિયો હલવાઈ યાની કંદોઈ પંસારી યાની ગાંધી મિત્રો અહીંયા લખેલું છે એનો યોગ્ય ક્રમ પ્રશ્ન ત્રણ એનો ક છે જેની અંદર ખાટલો ભરનાર હોય તો એને ખટબુના કહેવાય ટપાલી તો એને ડાકિયા સંઘાળીઓ ખરાદી ઘડિયાળી તો કડી સાંજ ને કાછીઓ તો એને કુંજળા કહેવાય જે આપણે અહીંયા ક્રમ લખેલો છે પ્રશ્ન મિત્રો ચાર ઉચ્કા ચિત્રકો દેખ નિમ્નલિખિત વાક્યો પડીએ ઓર ક્રિયાઓ કો મિત્રો સરસ મજાનું એક બગીચાનું ચિત્ર આપેલું છે માળી છે બગીચામાં પાણી પાઈ રહ્યા છે એક છોકરી ઇંચ કે ઇંચી જ રહી છે બરાબર અલગ અલગ પ્રવૃત્તિ થઈ રહી છે ચાલો એને સમજીએ બરાબર तो ते यहाँ पर जोशो मित्रों यह एक बाघ है बच्चे झूला झूल जुल रहे हैं माली पौधे को पानी दे रहा है बराबर उस तरह मित्रों उपयोग क्रियाओं के वाक्य में प्रयोग कीजिए तो वाक्य में प्रयोग कीजिए जिसमें मित्रों पहला है पढ़ना तो पढ़ना मैं रोज़ सुबह पढ़ता हूँ दूसरा है चलना वह स्कूल जाने के लिए जल्दी जल्दी, जल्दी चल रहा है दौड़ना बच्चे बगीचे में दौड़ रहे हैं खाना मुझे सुबह जल्दी खाना पसंद है पीना मुझे ग्रीन टी पीना अच्छा लगता है खेलना हम सब पार्क में क्रिकेट खेलते हैं देखना मुझे अच्छा लगता है जब तुम फिल्म देखने आते हो और हंसना उसके मज़ेदार जोक्स सुनकर हम सभी हंस पड़े तो इस तरह मित्रों आप लिख सकते हो अब मित्रों प्रश्न पाँच हैं चित्रों को देखकर कर निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए मित्रों जिसमें पहला प्रश्न है स्कूटर वाला क्यों रुक गया है तो उसका मित्रों जो आप वाला ट्रैफिक सिग्नल पर लाल बत्ती के कारण रुक गया है है। जो रुकने का संकेत देती दूसरा प्रश्न है, है ट्रैफ़िक सिग्नल में कितने रंग की लाइट होती है तो जवाब है ट्रैफिक सिग्नल में सामान्यतः तीन रंग की लाइट होती है लाल रुकने के लिए पीली सावधान होने के लिए और हरी चलने के लिए तीसरा साइकिल वाला हाथ क्यों दिखा रहा है तो साइकिल वाला संभवतः दिशा बदलने का संकेत देने के लिए हाथ दिखा रहा है ताकि दूसरे वाहन चालक सतर्क रहे चौथा दूसरे चित्र में लड़का किस ओर चल रहा है तो दूसरे चित्र में लड़का सड़क पार करते हुए बाई ओर चाह रहा है और पांचवा है पहले चित्र में लड़का क्या कर रहा है तो पहले चित्र में लड़का झेबरा क्रॉसिंग का उपयोग करके सड़क पार करने की कोशिश कर रहा है जेबरा क्रॉसिंग पैदल यात्री के लिए सुरक्षित रूप से सड़क पार करने के स्थान है प्रश्न मित्रों छ नीचे दिए गए संकेतों को पहचानिए पहला संकेत है तो मित्रों यह डाकघर है ये डाक पेटी है दूसरा है तीस, तीसरा संकेत है मोबाइल निषेध और चौथा है गाड़ी पार्क निषेध बराबर प्रश्न नंबर सात निम्नलिखित वाक्यों को बढ़िए मित्रों अँ वाक्यों ने वाँचवा है पची उपरोक्त वाक्यों की एक ही मुख्य क्रिया है अतः ये सरल वाक्य है तो ऐसे मित्रों आप ऐसे तीन सरल वाक्य बनाकर लिखिए तो मित्रों वाक्य में राधा ने गाना गाया सूरज पूर्व से निकलता है बच्चा पार्क में खेल रहा है इस तरह बाद में है निम्नलिखित वाक्यों को पढ़िए मित्रों यहाँ पर वाक्यों वाँचवाक्य बना है वाक्य है बराबर तीन से एक वाक्य बनाकर लिखिए जिसमें पहला है रीना बाजार गई और फल खरीद कर घर लौटी मैं तुम्हें समझा रहा हूँ परंतु तुम मेरी बात नहीं सुन रहे हो और तीसरा सूरज ढल गया इसलिए अंधेरा छा गया बाद में मित्रों भी निम्नलिखित वाक्य को पढ़ने का है और बाद में आप ऐसे तीन मिश्र वाक्य बनाकर लिखिए तो ये तीन वाक्य है जिसमें पहला है यह यदि तुम तो मेहनत करोगे तो सफलता जरूर मिलेगी जो व्यक्ति सच्चा है वही समाज में समाप सम्मान प्राप्त करता है वह मुझे अच्छे से जानता है क्योंकि हम बचपन से साथ रहे हैं अब मित्रों प्रश्न नंबर आठ है निम्नलिखित विषय के बारे में लिखिए जिसमें आपकी पाठशाला में आयोजित गणतंत्र दिन समारोह का वृत्तांत वर्णन लिखिए तो मित्रों गणतंत्र दिवस समारोह का वृत्तांत आप ऐसे लिख सकते हो मैं धीरे से स्किप करता हूँ आप मित्रों ऐसे लिख सकते हो बराबर तो सरस मजा का निबंध है बराबर इस तरह लिखने का है तो विद्यार्थी मित्रों आवे रीते तुम्हारेपण तुम्हारा अंदर आज ये पुस्तक हमारी मित्र है उसमें लिखने का है બરાબર તમને આપણો આ જે વિડીયો છે ખૂબ જ ઉપયોગી નીવડશે ખાસ મિત્રો વિડિયો ગમે હોય તો લાઇક કરજો તમારા મિત્રો સુધી વિડીયોને શેર કરવાનું પણ ન ભૂલતા અને હશ તમે ચેનલમાં નવા હોય તો ચેનલને મિત્રો અવશ્ય સબસ્ક્રાઈબ કરી લેજો જેથી કરી અમે તમારા સુધી ધોરણ છના તમામ સો અધ્યયન પોથીના વિડીયો એકમ કસોટી પ્રશ્નપત્રનું સોલ્યુશનના વિડીયો હોય કે બીજું ઘણું બધું મટીરિયલ ધોરણ છનું તમામ પ્રકારનું મટીરિયલ છે અમે તમારા સુધી મોકલી શકીએ તો આશા રાખીએ તમને આપણા વિડીયો ખૂબ જ ઉપયોગી થશે અને આપણી ચેનલની મિત્રો અવરન અવર મુલાકાત લેતા રહેજો જેથી તમને તમામ પ્રકારનું મટીરિયલ છે એ આપણી ચેનલના માધ્યમથી મળતું રહે તો ચાલો મિત્રો ફરી મળીશું નેક્સ્ટ વિડીયોમાં અમને રજા આપશો જય હિન્દ જય જય ગરવી ગુજરાત